Now, in this question, we are going to prove that k a to the power pp is a prime is not a regular language. If we get this type of the question, then we must follow the pumping lemma to prove that the given language is not regular. So, what the pumping lemma will say? The rule for the pumping lemma, as I told in the previous lecture, mod y must be greater than equal to 1, the first condition. The second condition is mod xy less than equal to p, and the third condition, for all i greater than equal to 0, xy to the power i z belongs to the L. This is the third condition. Now in the given question, here L equal to, now p is here prime, so prime number is what will be 2, 3, 5, 7 are the prime number. Prime number are those number which is divisible by itself and 1. So now your language will be in this, or you can say the string will be in this language, is a to the power p. That is nothing but a square, a cube, and a 5, a 7. Like that, the numbers will come, or you can say string will come. To prove this question is not regular, this language is not regular, first we have to choose any one string from this given language. Let's take, I take here w equal to a cube, then what will be, you can take a to the power 5 also, then here p will be what, here p is nothing but the 3, because the power is here a to the power p, so that I am going to choose in this string the p will be 3. Now I am going to divide this p into 3, w into 3 parts, that is x, y and z. So the case number 1, case first I will choose here w is given here a. So I can take here x equal to a, y equal to a and z equal to a. Check the condition, y must be greater than equal to 1. तो y की वैल्यू मैंने कितनी ली है, 1 ली है. दैट मीन्स यहाँ पर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है. एंड द सेकेंड कंडीशन इज सेइंग हियर कि एक्स वाई लेस देन इक्वल टू पी, पी इज 3 हियर. इफ वी कैलकुलेट द मॉड एक्स वाई हियर लेस देन इक्वल टू 3, बिकॉज पी इज 3, तो लेस देन इक्वल टू पी इज नथिंग बट 3. तो एक्स वैल्यू इज हियर ए एंड वाई इज ए, देन इट इज नथिंग बट हियर 2. द लेंथ ऑफ डबल ए इज नथिंग बट 2. दैट इज, ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी. दैट मीन सेकेंड कंडीशन इज ऑल्सो जस्टिफाइड. वॉट एवर वी हैव डिवाइडेड हियर डब्ल्यू इन टू एक्स वाई जेड, दैट मीन्स करेक्ट. नाउ दिस पार्टीशन इज ओके. सिमिलरली यू कैन टेक अनदर वे ऑल्सो. द केस सेकेंड, इफ आई टेक लाइक दैट हियर केस पार्टीशन केस 2, दैट मीन्स इफ डब्ल्यू इज हियर triple a, same string, and if I take here x equal to epsilon and y equal to double a, or you can say triple a, we can take here completely, and z is nothing but the epsilon. I'm going to take this again. If we check this, so what is, y must be greater than equal to 1, yes, condition, first condition is satisfied. Second, x y less than equal to p, what is the value of p? That is 3. So you can say, if I'm going to calculate this, दैट इज नथिंग बट, यहाँ पे क्या आ जाएगा, एप्सिलॉन इंटू ट्रिपल ए, दैट इज नथिंग बट 3 a. तो ये 3 आ जाएगा लेंथ इसका, और यहाँ पर भी, तो नाउ कंडीशन इज सेटिस्फाइड, 3 इज लेस देन इक्वल टू 3, यस कंडीशन सेटिस्फाइड. सेकेंड कंडीशन इज ऑल्सो, तो मीन्स वी कैन टेक दिस वन ऑल्सो. नाउ सिमिलरली वी कैन टेक अनदर वे, इफ समबडी टेक लाइक दैट, आई मीन पार्टीशन विल बी लाइक दैट, कि w इज हियर सेम, I am taking the same value, but here x I am taking epsilon, y is nothing but double a, and z is nothing but a. Then also it justify, I mean y की value 2 है, that is y is greater than equal to 1, condition first satisfy हो गई. x y का combination लें तो less than p होना चाहिए, तो अगर आप mod निकालें x y का तो 2 आएगा, 2 is less than 3, that means ये partition भी हो सकता है. Now if somebody take like that, यू कैन से हेयर, आप यहाँ पर वाई को एप्सिलॉन नहीं ले सकते हैं. दैट मीन्स इफ यू आर गोइंग टू टेक वाई इज एप्सिलॉन, दैट विल बी द वायलेट द कंडीशन. दिस वाई कैन नॉट बी एप्सिलॉन बाय द कंडीशन 1, आप वहाँ पे वो एप्सिलॉन नहीं ले सकते. हाँ, एक्स को आप यहाँ पर ट्रिपल ए ले लीजिए, वाई को आप, सॉरी, डबल ए ले लीजिए, और एक्स को आप, वाई को ए ले लीजिए एंड जेड को, दैट मीन्स लाइक दैट, एक्स इक्वल टू आप डबल ए ले लीजिए, वाई इक्वल टू ए ले लीजिए एंड जेड इक्वल टू आप एप्सिलॉन ले लीजिए, देन ऑल्सो इट जस्टिफाई योर आंसर. तो फ्रॉम दीज फोर केसेस यू कैन चूज एनी वन.
तो आई एम गोइंग टू टेक दिस वन विच आई हैव टेकन हियर एंड देन जस्टिफाई द थर्ड वन. After verification of first second, I am going to take the case third, that is x to the power yz. I am going to take this one. This case you can take here or this case. Okay, let's take this one here. A to the power I and A. This is nothing but what here? If I am going to substitute I equal to 0, then it will be 0. Then it is answer is A square which belongs to L, correct. नाउ अगेन यहाँ पे अगर हम आई की वैल्यू 1 ले लेते हैं, आई इज़ नथिंग बट 1, देन इट इज़ नथिंग बट द ट्रिपल ए विच इज़ ऑल्सो बिलोंग्स टू एल. नाउ इफ आई टेक यर आई इक्वल टू 2, देन इट विल बी ए स्क्वायर हो जाएगा, ए स्क्वायर इन टू ए, दैट इज़ नथिंग बट ए की पावर 4 विच डज नॉट बिलोंग्स टू एल. आप देख सकते हैं ए की पावर 4 नहीं है. और एक भी कंडीशन अगर हमारी फॉल्स हो जाती है तो हम कहेंगे कि दिस इज़ नॉट रेगुलर. तो आई चूज दिस वन, यू कैन चूज दिस वन ऑल्सो. तो अगर आपने एक्स वाई की पावर आई एंड जेड लिया है, एक्स इज एप्सिलॉन, वाई इज हियर डबल ए की पावर आई एंड जेड इज नथिंग बट ए. तो इफ आई राइट हियर तो डबल ए टू द पावर आई इन टू ए. आई एम जस्ट गोइंग टू जस्टिफाई हियर दिस आई वैल्यू पुट हियर 0, देन इट इज नथिंग बट द सिंगल ए विच डज नॉट बिलोंग्स टू एल. और अगेन हम आई की वैल्यू 1 रख देते हैं तो डबल ए और सिंगल ए दैट इज नथिंग बट ए क्यूब. A cube belongs to L, correct है. And then similarly if I put here I equal to 2, तो 2 to the 4 that is also A to the power 5 belongs to L. If I put here I equal to 3, that is nothing but A to the power 7 belongs to L. If I take here I equal to 4, 4 plus 1 यहाँ पर आ जाएगा, that is 9, that is A to the power 9 which does not belongs to L because 9 is not a prime number. If you are, we are not going to get here a to the power 9. That means यहाँ पर यह fail होना start हो जाएगा. आपने देखा starting में ही यहाँ पर fail हो गया था. When I took here I equal to 0, then also it's coming here a, it does not. तो आप कोई भी case यहाँ पर, जितने भी cases मैंने लिए based on the condition 1 and 2, if you justify for any, किसी भी केस के लिए अगर आप रूल नंबर 3 को लगा के देखेंगे तो इट विल नॉट सेटिस्फाई. देयरफॉर यू कैन से दिस क्वेश्चन इज नॉट अ रेगुलर लैंग्वेज. सिमिलरली वी विल गोइंग टू डिस्कस वन मोर क्वेश्चन. नाउ दिस वन इज यू शो दैट दिस इज द नॉट अ रेगुलर. इन दैट केस व्हाट यू कैन से हियर, डब्ल्यू बिलोंग्स टू ए बी स्टार. मीन्स यहाँ पे अगर हम डब्ल्यू की वैल्यू, बिकॉज स्टार है तो इसका मतलब डब्ल्यू कैन बी मिनिमम क्या हो सकता है, एप्सिलॉन हो सकता है. इफ आई एम गोइंग टू टेक हियर एप्सिलॉन, देन एप्सिलॉन इंटू एप्सिलॉन, बिकॉज ये डबल है उसका कॉपी यहाँ पर हो रहा है तो एप्सिलॉन आ जाएगा. इफ़ आई टेक हियर डब्ल्यू इक्वल टू ए तो डबल डब्ल्यू क्या हो जाएगा, ए ए हो जाएगा. इफ़ आई एम गोइंग टू टेक डब्ल्यू इक्वल टू बी, देन इट विल बी नथिंग बट द डबल बी. अगर मैंने डब्ल्यू की वैल्यू ए बी ली है तो डबल डब्ल्यू क्या हो जाएगा, ए बी ए बी, क्योंकि कॉपी हो रहा है, जस्ट रिपीट हो रहा है वो. इफ़ आई टेक हियर बी ए डब्ल्यू तो वो बी ए हो जाएगा. अगेन इफ आई टेक ए बी ए एज अ डब्ल्यू, देन डबल डब्ल्यू क्या हो जाएगा, अगेन रिपीट होगा, एंड सो ऑन. तो आप देख रहे हैं कि अगर हमने सिंगल डब्ल्यू ये लिया तो उसका डबल डब्ल्यू उसका जस्ट बगल में कॉपी आ जाएगा. फॉर दैट ऑल्सो वी आर अनएबल टू डिज़ाइन द डी एफ ए. यू कैन ट्राई, इसके लिए आप डी एफ ए ट्राई करिएगा. डी एफ ए हम नहीं डिज़ाइन कर पाएंगे, और जिसके लिए हम डी एफ ए नहीं डिज़ाइन कर पाते वो रेगुलर नहीं होता. बट बाई द पंपिंग लीमा हाउ वी आर गोइंग टू प्रूव दैट, वी आर गोइंग टू डिस्कस हियर. तो दिस आर द स्ट्रिंग विच इज कमिंग इन दिस लैंग्वेज. नाउ अब यहाँ पे आता है कि अब केस नंबर 1. तो केस नंबर 1 में अगर हम ये ले लेते हैं, लेट्स टेक दिस स्ट्रिंग ले लेते हैं ए बी ए बी. तो डब्ल्यू हमने क्या ले लिया यहाँ पर, ए बी ले लिया. अगर आप यहाँ पे देखिए हमारा जो स्ट्रिंग है, हमने स्ट्रिंग यहाँ पर ए बी ले लिया, ए बी ए बी, आई मीन इस स्ट्रिंग की बात कर रहे हैं जिसे हम एक्स वाई जेड में ब्रेक करेंगे. बट यहाँ पर पी की वैल्यू क्या होगी ये आप कन्फ्यूज होंगे. बट यहाँ पे आप देखिए डब्ल्यू डब्ल्यू क्या है, यहाँ पे दो डब्ल्यू हमने लिया तो एक डब्ल्यू की वैल्यू कितनी हो गई यहाँ पर, ए बी है. और डबल डब्ल्यू कितना हो गया आपका, ए बी ए बी. तो इसका मतलब द लेंथ ऑफ द फर्स्ट डब्ल्यू इज नथिंग बट द पी. लाइक द प्रीवियस क्वेश्चन वी हैव टेकन, ऑलरेडी वी हैव डिस्कस कि हम यहाँ पे जो भी स्ट्रिंग लेंगे उसमें से जो भी पावर यहाँ पर रिपीट हो रहा है, एन की वैल्यू. तो आप देखिए डब्ल्यू की जो वैल्यू होगी, तो यहाँ पे टू लिया हमने, पी की वैल्यू टू क्यों लिया, मैंने आपको बताया फर्स्ट डब्ल्यू का जो भी लेंथ होगा उसको हम कैलकुलेट करेंगे. इफ आई एम गोइंग टू टेक हियर W इक्वल टू, आई मीन स्ट्रिंग अगर मैंने ये वाली ली है ए बी ए,
एंड अगेन ए बी ए, तो आप देखिए ये वाला पार्ट सिंगल डब्ल्यू हो गया, दूसरा डब्ल्यू ए हो गया. तो हम जो यहाँ पे पी की वैल्यू लेंगे देन पी वैल्यू विल बी थ्री इन दिस केस. इफ आई एम टेकिंग हेयर द स्ट्रिंग, मान लीजिए स्ट्रिंग को हम ये एस लिख देते हैं, ये स्ट्रिंग है यहाँ पर, हमने इस स्ट्रिंग को चूज किया. तो इस स्ट्रिंग में दो डब्ल्यू आ रहा है, तो डब्ल्यू, अब अगर मान लीजिए मैंने ए बी एंड अगेन मैंने लिखा ए बी, तो ये सेकेंड डब्ल्यू हो गया, ये फर्स्ट डब्ल्यू हो गया. तो यहाँ पर अगर हम पी की वैल्यू बात करेंगे तो दिस इज नथिंग बट फोर हियर, तो पी की वैल्यू यहाँ पर फोर आ गई. तो आप ऐसे देखोगे तो जस्ट नाउ आई टुक हियर एस इक्वल टू ए बी, तो आप यहाँ पे पी की वैल्यू टू लोगे. नाउ बेस्ड ऑन द फर्स्ट कंडीशन वाई मस्ट बी ग्रेटर देन इक्वल टू वन होना चाहिए, सेकेंड कंडीशन एक्स वाई मस्ट बी लेस देन इक्वल टू पी होना चाहिए. तो अकॉर्डिंग टू दैट आई एम गोइंग टू पार्टीशन हियर. तो एक्स की वैल्यू मैंने ए ले ली एंड वाई की वैल्यू मैंने बी ले ली, देन रिमेनिंग जेड जो हो गया हमारा ए बी हो गया, यू कैन से. तो नाउ यहाँ पर ए बी और जेड की वैल्यू ये हो गई. तो एक पार्टीशन ये हो सकता है, आप देखिए तो ये फर्स्ट कंडीशन भी सेटिस्फाई हो गई वाई एंड एक्स वाई लेस देन टू, तो यहाँ पे टू आना चाहिए और हमारा एक्स और वाई निकालें तो इनका यहाँ पे क्या होगा, ये रहा हमारा, दैट मीन्स ए और बी इनका लेंथ निकालेंगे तो ये भी टू आएगा, टू लेस देन टू, यानी इस कंडीशन सेकेंड भी सेटिस्फाई. यू कैन चूज लाइक दैट यहाँ पे कि एक्स इक्वल टू आप एप्सिलॉन ले लीजिए, वाई इक्वल टू आप ए ले लीजिए, जेड इक्वल टू बी ए बी ले लीजिए. आप ये भी केस ले सकते हैं कि अब आप यहाँ पे कंडीशन ये ले लिया तो हमारे पास ये ऑप्शन भी है. तो अब हमारे पास ये आ गया ना, अब हम यहाँ पे चेक करने जाते हैं, आई मीन ये तो पार्टीशन हो गया बेस्ड ऑन द कंडीशन वन एंड टू. नाउ विद द हेल्प ऑफ द कंडीशन थ्री, पंपिंग लीमा का जो कंडीशन थ्री है उसकी मदद से हम देखते हैं कि क्या ये लैंग्वेज हमारा. तो कंडीशन थ्री क्या कहता है, एक्स वाई की पावर जेड. इफ आई एम गोइंग टू टेक दिस वन दिस पार्टीशन देन वॉट विल बी द आंसर, ए बी की पावर आई एंड ए वी, दिस इज नथिंग. इफ आई इक्वल टू जीरो अगर हम लेते हैं तो ये पार्ट एप्साइलन हो जाएगा, तो ये आंसर क्या आएगा हमारा, ए एप्साइलन ए बी, दैट इज नथिंग बट डबल ए बी. और आप देखिए तो यहाँ पर ये हमारा डज नॉट बिलोंग्स टू एल, क्योंकि ऐसी स्ट्रिंग नहीं आएगी, क्योंकि इसमें देखिए अगर हम इसको ए डब्ल्यू मान लेते तो ए बी यहाँ पर दूसरा डब्ल्यू है, तो इसका मतलब ये नहीं हो सकता. नाउ अगर हम यहाँ पर नेक्स्ट लेते हैं आई की वैल्यू वन ले लें तो ये क्या आ जाएगा, ए बी आ जाएगा विच बिलोंग्स टू एल, हमें ये स्ट्रिंग मिल गई. नेक्स्ट अगर हम आई की वैल्यू यहाँ पर टू ले लेते हैं, अगर आई की वैल्यू टू लेते हैं देन इट विल बी नथिंग बट ए डबल बी एंड देन रिमेनिंग ए बी आ जाएगा. तो अब आप देखिए यहाँ पर ये अगर W है तो ये W यहाँ पे पहला वाला W की लेंथ बढ़ गई, ये डबल बी हो गया, इसका कोई भी पार्ट है, दैट मीन्स इट डज नॉट बिलोंग्स टू L. तो इस टाइप की स्ट्रिंग नहीं हो सकती. तो इससे आपको ये प्रूफ हो गया कि देयर फॉर एल इज नॉट रेगुलर, यू कैन से एल इज नॉट रेगुलर बिकॉज कुछ स्ट्रिंग्स आपकी उसमें बिलोंग नहीं कर रही, विच वी आर गोइंग टू कैलकुलेट विद द हेल्प ऑफ एक्स वाई टू द पावर आई जेड, दैट इज द थर्ड कंडीशन ऑफ द पंपिंग लेना. तो बेसिकली पंपिंग लेमा इज यूज टू प्रूव दैट कि द गिवन प्रॉब्लम इज नॉट रेगुलर. पंपिंग लेमा इज नॉट यूज टू प्रूव दैट द गिवन लैंग्वेज इज रेगुलर, ये थोड़ा उल्टा काम करता है. और बेसिकली इस थ्योरम का इस्तेमाल हम नॉट रेगुलर को प्रूव करने के लिए ही करते हैं. एंड बाई दिस मैथड वी हैव प्रूव दीज टू क्वेश्चन. तो आई थिंक यू अंडरस्टैंड कि हाउ टू सॉल्व द क्वेश्चन विच इज बेस्ड ऑन द पंपिंग लेमा.